बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट नुमान अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर नोमान अली हमजा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक भाई ने कुछ दिन कबल कमेंट किया था कि डीसीबी पाउडर जो है उसका खल में इस्तेमाल करवाया जा सकता है या नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि डीसीबी पाउडर का अगर इस्तेमाल करवाना है, क्योंकि डायरेक्ट जानवर नहीं खाता, उनको थोड़ा सा कड़वा महसूस होता है। डीसीबी पाउडर हो गया या कोई भी मिनरल्स होते हैं, आप जब जब भी उनका इस्तेमाल करवाते हैं तो जानवर जो है बड़ी मुश्किल से खाते हैं उनको डायरेक्ट। तो अगर खल में नहीं खिला सकते तो कैसे खिला सकते हैं, इसके मतलब आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि हमने अगर डीसीपी पाउडर या कोई और मिनरल्स या बाईपास फैट वगैरह जो है वो जानवरों को अगर खिलानी है तो किस तरह से खिलानी है। इस पर वैसे तो ऑलरेडी मेरी एक दफ़ा वीडियो आ चुकी है, लेकिन दोबारा बना देते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर तो ये है कि आपने किसी भी तरह से जानवरों को खिलाना है। मतलब ये जो जवाब है ना कि किसी भी तरह से खिलाना है, इसमें हर वो तरीकाकार आ जाता है जो आप इजीली कर सकते हो। जब आप जानवर को गुड़ में मिलाकर दे सकते हो, सबसे इजी ये होता है क्योंकि थोड़ा सा टेस्ट जो है वो मीठा हो जाता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि हर जानवर जो है वो ना तो गुड़ को खाता है, और अगर गुड़ को नहीं खाता तो वो हर जानवर जो है वो अपना मुंह भी नहीं पकड़वाता। जो जानवर मुंह पकड़वा लेता है उसको आप डायरेक्ट भी खिला सकते हैं। अब इस तरीके को थोड़ा सा साइड पे कर देते हैं। जिन लोगों के जानवर गुड़ खा सकते हैं उनको आप इजीली इस तरीके से खिला सकते हैं, या जिन जानवरों के जो जानवर जो है अपना मुंह पकड़वा लेते हैं उनको आप इस तरीके से इजीली खिला सकते हैं। अगर आपने वो क्या कहते हैं कि जोर ज़बरदस्ती भी नहीं करनी कि जानवर को जो है कड़वाहट भी महसूस ना हो और जानवर खा भी ले और हमारा जानवर मुंह भी पकड़वा लेता है, तो उसको गुड़ के साथ मिक्स करके खिलाएं, वो सबसे आसान तरीकाकार है। अब बात करते हैं कि जो जानवर गुड़ नहीं खाते लेकिन उनको आप कोई और चीज़ खिला सकते हैं, जैसा कि वंडा, चोकर, आप खल खिलाते हैं, या फिर वो चारे के ऊपर भी कोई चीज़ आए तो उसको भी इजीली खा सकते हैं, या फिर आटे को जो है गुंदा हुआ जो आटा होता है उसको भी खा सकते हैं, या फिर जो सूखा आटा है उसको भी खा सकते हैं। मैंने जिन चीज़ों का नाम ले लिया है अब इसका मतलब यही है कि आप इन चीज़ों में मिक्स करके डीसीपी पाउडर, मिनरल मिक्सचर, बाईपास फैट, ये तीन चीज़ें और भी बहुत सारी हो सकती हैं। बीटा गोल्ड सुपर है, और भी चीज़ें हो सकती हैं जो आपको खिलाना मकसूद होती हैं, लेकिन आप सोची पड़ जाते हैं कि कैसे खिलाएं। तो आप इन सब चीज़ों में मतलब खल होगी, वंडा हो गया, आटा हो गया, सूखा गीला दोनों, गुंदा हुआ और सूखा भी, और क्या था, चोकर हो गया। इसमें आप इजीली हर चीज़ जो आपको खिलाना मकसूद है वो आप इसमें मिक्स करके खिला सकते हैं। जानवर इंशाल्लाह खाएगा। अगर इसके बावजूद भी कोई मसला आता है तो फिर आप जानवर को नाथ डालें, फिर वो जैसे आप कहेंगे वैसे ही खाएगा। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो कुछ दिन पहले, अभी थोड़ा सा कंटिन्यू कर लेते हैं। कुछ दिन पहले मैंने मैंने एक वीडियो बनाई थी फेस कैम पे कि मतलब मुझे क्या लाइव आना चाहिए या नहीं। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि लाइव आना चाहिए, लेकिन लाइव आने तो मतलब आ तो सकते हैं, लेकिन मेरा इरादा था कि इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर लाइव आऊँ, क्योंकि वहाँ पर जो है मेरे ख्याल से मेरी फ़ैन फॉलोइंग भी नहीं है, वही सीधी सी बात है। और मैं चाहता हूँ कि वहाँ पर फ़ैन फॉलोइंग बने भी। यूट्यूब पर तो मैं ऑलरेडी हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वहाँ पर भी बने, वहाँ से वीडियो जो है वो यहाँ पर भी मतलब डाल दी जा सकती हैं। तो मेरा इरादा था वहाँ से, क्योंकि मोबाइल के ज़रिए से जो है ना लाइव आना मेरे ख्याल से तकरीबन इम्पॉसिबल ही हो चुका है आजकल के दौर में। यूट्यूब पे, फेसबुक हो गया या इंस्टाग्राम हो गया, वहाँ से आप इजीली आ सकते हैं। तो इंस्टाग्राम पर आप समझ गए होंगे कि मैं क्या चाहता हूँ यार, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर दो। तो इंस्टाग्राम का लिंक जो है आपको चैनल से मिल जाएगा, और मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँ। अगर ना डाल सका तो आपको इजीली मेरे चैनल से मिल जाएगा, वहाँ पर लिंक्स सारे दिए गए हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम और भी कोई होगा तो वहाँ से आप फॉलो कर लीजिए मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को। अगर ना भी समझ आए तो सिंपली नोमान अली हमजा सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से अकेला मैं ही आऊँगा, तो आप फॉलो कर दें। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, सॉरी इसके लिए। तो अपना ख्याल रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।